बुंदेलखंड के केदारनाथ कहे जाने वाले छतरपुर के जटाशंकर धाम में सीजन की पहली बारिश से जटाशंकर के प्राकृतिक झरने पूरी वेग से बहने लगे। मंदिर परिसर के कुंड लबालब भर गए। सावन से पहले हुई इस बारिश से माहौल बन गया। लबालब भरे झरने देखकर श्रद्धालुओं का भी मन खुश हो गया। श्रद्धालुओं ने जमकर बम बम बोले के जयकारे लगाए। बारिश से गर्मी से राहत मिली है। अब सावन में और भी भीड़ बढ़ेगी। मिर्जावर क्षेत्र में हुई इस बारिश से किसानों के चेहरे भी खिल उठे हैं।